यही देख पानी सलमान देखना ये देख Someone, ये सलमान ये देख मेरा हाथ she's pulling on her hand. And pulling Grabbing it her into hand, her like, mouth. "Give it to me." Oh God. Too much. Oh my God, she's so cute. देखो जरा नजर सारी स्पून पे अच्छा इसकी. अब ये देखना She's feeding herself. अल्लाह दोनों हाथ पकड़ के. Azmiyah. So it looks like we probably should have been feeding her solids a long time ago. No, Omar, you can't. You shouldn't. We've had this conversation before. सलमान टिश्यू Phoenix ला दोगे please. कहाँ गिरा है? ये नहीं हाथ में लगा इसके हाथ में डाल दिया Sorry. ये लेना. नहीं वो It's okay, I got it. क्या गलत? I think she grabbed it off the spoon clip. She's like, Igor, you're too slow. हाँ आप बहुत slow खिला Kill the रही हैं. suspense. I don't want no suspense. मुझे डर भी लग रहा है कि Wow. फर्स्ट टाइम खा रही है पता नहीं नहीं कोई रिएक्शन होना होता तो कब का हो चुका था. It's okay. ईसा के साथ हम इतने केयरफुल थे इसके साथ बिल्कुल Why केयरफुल. would they do that? हाँ सेकंड बेबी से आपने थोड़ा केयरफुल हो जाता है सपोज. One. इससे मैं राइस सीरियल दे रही थी शुरू कराया था उससे. अच्छा. Then we found out कि it's just got no nutritional value, it's just fillers. अच्छा तो फिर मैंने इसको अभी ये एवोकाडो पे लगाया और अब आई सपोज अब बनाना पे भी लगाएंगे. हाँ बनाना तो पता नहीं खाला ने नहीं कहा कि लगाओ इसको आंटी तो बेचारी कहती रहती हैं लेकिन मैंने मेरा ये आर्गुमेंट था कि इसका ना अभी सिस्टम इतना मेच्योर नहीं है टू पुट गिव हर सो मच फूड. इट्स वर्किंग हर सिस्टम अ लॉट. अच्छा तो सॉलिड जरा आराम से. ये जो सॉलिड इतना वो नहीं है ना इसको जरा वो हो जाता है ये देखो कह रही खिलाई जाओ ये फल्ला लड़ रही है मुझसे लड़ रही है बकायदा हमला हो रहा है क्यों नहीं तो आराम से खिला रही हैं. मुझे डर लग रहा है क्योंकि मैंने अब बच्चे अपने बहुत बड़े हो गए हैं. डोंट वरी अभी और फिर आपकी बारी आएगी फिर आप संभाल रही होंगी इंशाल्लाह. अल्लाह ये लेकिन तो ऐसे हाँ ऐसे बच्चों को वो करना फिर वो है ना कि फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती ना आपकी. लेकिन जो अपने बच्चे होते हैं ना उनकी तो फुल ना आपने सब कुछ देखना है उनको. वो तो obviously. उफ अल्लाह अल्लाह ये तो कुछ ज़्यादा ही हाइपर हो गई हूँ मैं. She's like Isa on pudding or something or juice. ईसा को जूस पिला दो तो वो भी फिर ऐसे बस कर रहा होता है. और चाहिए 5 minutes extra time. Wow. What is it? A booger? Isa got booger on the sofa. You can tell he's very comfortable here. ईसा तो खा ही नहीं रहा. चलो ईसा आप खा लो अब सलमान आप खिला दोगे उसको वो तो लेटा हुआ है. ईसा को खिलाओगे खा लेगा. हाँ ईसा हर किसी के साथ खा लेता है माशाल्लाह. देखो ट्राई करो. 2-3 बेबी सिटर्स रह चुकी हैं. ये देखो इसकी नजरें देखना. You know, I wouldn't be surprised if she gets upset. क्या बात है? आपने bananas खा लिया? Oh my goodness, you're so happy. बस मामा रोजाना मुझे बनाना खिलाना है ठीक है. माची का बल तो देखो. Brother and sister will have half and half. सलमान उसको बुलाओ ना. Isa? Umar? I सलमान think को he बुलाओ. got something on the floor. चलो कोई बात नहीं वो उसको बुलाओ तो सही. It's just my phone. Isa? Okay. You want some? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. Are you left-handed? I am. Okay. I never noticed that before, I guess. सलमान from दोनों लेफ्ट हैंड. Acha? Both of them. How unusual. Now for Han can like use both his hands. मैं T2 में सिखाएंगे.